क्या है, ई सबके ट्रेनिंग न करवाई थी है सेल्फ डिफेंस के। तो उन्हीं तो जानबे करें आजकल जंगल में बड़ी शिकार अब ये सब शिकारवन के देख लेते तो तुरंत जाके मुंह में नोच देते और बंदूक लेके भागना आ जाता है। यूं ही नहीं हमें सब कहते हैं काम करते हैं रफ्तार में, क्योंकि हम मंकी द मॉन्स्टर तूफान ले आते हैं गांव शहर में। हाँ मेरी जान।